महेश महिला समितीच्या आर्या नामक टीमच्या वतीने अमरावती शहरात पहिल्यांदाच एक वेगळ्या प्रकारचा प्रकल्प राबवण्यात आला श्री कृष्णपेठ परिसर स्थित उद्यानात आयोजित आर्या ऍक्टिव्हिटी फेअरमध्ये महेश महिला समितीच्या साठपेक्षा अधिक व्यक्तींनी सहभाग नोंदवला होता यासोबतच त्यांच्या कुटुंबातील वय वर्ष पाच ते अकरा वयोगटातील जवळपास सत्तर चिमुकल्यांनी सहभाग नोंदवला या ऍक्टिव्हिटी फेअर मध्ये लहान मुलांच्या अभिरुचीनुसार एकाच जागेवर हसत खेळत व बागडत अनेक प्रशिक्षण त्यांना देऊन त्यांच्या सर्वांगीण विकासासाठी सामूहिक प्रयत्नातून आयोजकांच्या वतीने यावेळी प्रयास कार्य करण्यात आले या ऍक्टिव्हिटी फेअर मध्ये विविध प्रकारचे खेळ रचनात्मक कलाकृती उदाहरणार्थ आकर्षक चित्तेवेधक रंगोळी चित्रकृतीचे रेखाटन क्राफ्ट हस्तकला नृत्य योगा पोटरी डेकोपेच आदी बाबी लक्षात घेता सर्व भेट देणाऱ्या अतिथी मान्यवरांच्या आकर्षणाचे केंद्र ठरले होते अशातच यावेळी अमरावतीच्या आमदार सुलभा खुडके यांनी या ऍक्टिव्हिटी फेअर स्थळी भेट दिली या, या दरम्यान त्यांनी प्रत्येक स्टॉलवर भेट देऊन यावेळी महिला भगिनी सोबत संवाद साधताना या महिला भगिनींच्या अंगीभूत कला कौशल्याची प्रशंसा करीत त्यांच्या या प्रयास कार्याला त्यांनी शुभेच्छा दिल्या या दरम्यान महेश महिला समितीच्या अध्यक्ष प्रीती महेंद्र यांनी आमदार सुलभा खोडके यांचे पुष्पगुच्छ देऊन स्वागत केले यावेळी ऍक्टिव्हिटी फेअर मध्ये सहभागी झालेल्या महिला भगिनींच्या वतीने सुद्धा यावेळी आमदार सुलभा खोडके यांचे स्वागत करण्यात आले आपल्या कौटुंबिक व दैनंदिन जीवनातील जबाबदारी सांभाळून महिला भगिनींच्या वतीने राबवण्यात येणारा हा उपक्रम सर्व नारी शक्तीसाठी प्रेरणादायी व अनुकरणीय आहे या शब्दात यावेळी आमदार सुलभा खोडके यांनी आपल्या संबोधनातून शुभेच्छा दिल्या साथ में बुला के कार्यक्रम में आप आस्था पर बहुत दिन से अभिनंदन करती हूँ इस कार्यक्रम में हमारी प्रतिभा भी और सब समिति के सदस्य और मेरी सभी बहनों और सब बच्चों मैं चार बजे आने वाली थी फिक्स हो गया था लेकिन मेरे यहाँ को कभी टाइम चार का एक ही टाइम में होगा गया इसकी वजह से मैं लेती इस हूँ इसलिए मैं माफ़ी चाहती हूँ अभी मन ऐसा नहीं होगा लेकिन तो ऐसा बोलने के बाद भी कुछ आया तो बोल नहीं सकते लेकिन मुझे क्योंकि तो लोगों को बहुत फोन आया कि आप आ जाओ मैं बिल्कुल आऊँगी मैं हंड्रेड परसेंट आऊँगा कोई बात नहीं लेकिन सही बात है कि हम सब लेडीज में कुछ ना कुछ रहता है लेकिन हम घर में कर तो हमारा ग्रुप रहता है उसमें रहता है लेकिन हमारे सब लेडीज जो समाज में लेडीज़ रहती है उनको भी साथ में लेके ऐसे प्रोग्राम लेना बहुत ज़रूरी है अभी मैंने देखा कि रंगोली रंगोली के सब निकालते हैं लेकिन उसमें भी अलग टाइप का रहता है ये देखने तो को हमको मिला मुझे ये पेंटिंग भी बहुत तो अच्छी मुझे पसंद आई कि बस वो उन्होंने ब्रश दिया और गोल गोल किया और उसको लाइट दिया गया और उसको जो है पत्ते निकाले फूल निकाले कितने आसान बातें यह अपने दिमाग में नहीं आता लेकिन जिसको समझता है वो बराबर करते हैं तो इससे बच्चे के ड्रॉइंग अच्छा बनाएंगे कि उनको भी कल्पना आ जाएंगे कि छोटे बच्चों को तो जैसा हम सिखाएंगे वैसे सीखते हैं और आजकल का मोबाइल का जमाना है मोबाइल में सब बच्चे सब माएँ सब घर वाले बोलते हैं कि हम आदमी कम रहते हैं लेकिन लेडीज मोबाइल में ज़्यादा रहते हैं व्हाट्सअप ज़्यादा लेडीज़ का चलता है फेसबुक लेडीज़ का ज़्यादा चलता है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है लेडीज़ को ऐसा कोई तो मौका मिला तो वो मोबाइल भी बातचीत में, में रखते हैं और हमारे बच्चों की प्रगति है हमारा पहला मकसद रहता है कि हमारे बच्चे आगे जाए जिन पर वो कला है वो कला उन्होंने करना चाहिए आगे जाके करना चाहिए यही हमारा मकसद रहता है और आज मुझे ऐसा लगता है कि हमारी मई समाज की सब महिला ये एकत्रित आई और इतने अच्छे ये प्रोग्राम्स ये ग्राउंड में रखा ओपन स्पेस में रखा इसलिए मैं, मैं आपको समिति का बहुत दिल शुक्रिया करती हूँ आप सबको अभिनंदन करते हैं और नए साल की शुभकामना देते हुए मेरे दो शुभकामना प्रति धन्यवाद या प्रसंगी स्वीटी मालपानी नीता राठी साक्षी राठी श्रद्धा सोनी आरती मालानी पूजा दमानी रेखा कासट सोनाली राठी कीर्ती हेडा वर्षा मालपानी, संगीता चांडक धनश्री राठी संगीता मुनडा चंचल जाजू पल्लवी दांडगे काजल साबू रेखा हेडा अरुणा चांडक आदींसह महेश महिला समितीच्या सर्व सदस्य व पदाधिकारी प्रामुख्याने उपस्थित होत्या